लोग इनसे पहुंच रहे तो आज हम फिर से लेके आ चुके हैं बहुत टाइम बाद गेम वीडियो। आज हम खेल रहे हैं स्कूल बॉय गंदे। अब यार खेल रहा हूँ क्योंकि यार मैं फर्स्ट टाइम खेल रही हूँ। ऐसे मेरे साइड में कोई बैठा है एकदम के फ्रेंड आपको बता समस्या बहुत अच्छा गाइस। खेलना नहीं आता यस गाइस, ये बात है गाइस, ये आता है। चलो गाइस अभी गाइस आपको इस चैनल पे दो मिल जाएंगी, एक गैस मैं खेलूंगा, मैं पकड़ने वाला खेलूंगा। मम्मी पापा मिल कर रखते अगर आप देख सकते हैं आराम से इसकी मम्मी के पास कैसे भेज रहा है। इसकी मम्मी से कुछ कर भाई यार मैंने बहुत सारे साइंटिस्ट पता है मैं एस्केप कर गया था कल वो अभी और वो भी गाइस इसे गाइस कंट्री का बंद नहीं मिल रहा तो पता है लास्ट में जाकर क्या मिला बाथरूम में करा हुआ था जब मैंने हाथ भरी तब इससे जाकर दिखाई गाइस यहाँ पे चेक कर रहे हैं ऑप्शन तो मिल चुका है। इसका तो है कंसेप्ट पता है ना उसके तो कर रखा है। ओके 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 भाई ये वाला भाई जब मैं अभ्यास कर रहा हूँ मैं तो पूरा चेक कर लिया मैंने। कौन सा करेगा एस्केप वो ऊपर गाइस मैं लेट एस्केप करूंगा। बता रहा है कौन सा ले गाइस 3 तो मिल चुकी हैं, 3 तो गाइस मिल चुकी हैं भाई। इस कुत्ते के पास भी ये पड़ा हुआ है। अब मीट का है भाई, मीट रखी थी मैंने पकाने के लिए सोचते जो गाइस लोग खेलते हैं ना कि कहाँ पे मिलती है भाई बता दे यार कहाँ पे मिलती है लकड़ी भाई मुझे सब ढूंढनी पड़ती है भाई जो वाइपर वैसे निकालते हैं ये कई लोगों को पता नहीं होगा तीसरी लकड़ी ना वाइपर वैसे निकालते हैं। टेक्नो सॉकेट हम रॉकेट टेक्नो सॉकेट ये हो रखा है भाई हमारे साथ। टेक्नो तक तो नहीं पता है टेक्नो हम लोगों को सबसे पहले मैंने खेलना स्टार्ट करा फिर इससे बताया फिर सोचा कि तीसरी लकड़ी बताया मैंने उसे बताया कि तीसरी लकड़ी यहाँ पे मिलती है भाई तुम यहीं से बोल दिया करो थोड़ा भाई जल्दी निकल के खराब कर आते हैं भाई आप बता रहा आज मैं पहली बार मुझसे क्यों लेने आ रहा एक टिक तक खोली ऐसे ज्यादा हो गया अभी जाकर भेजा मुझे बहुत बेकार बन गाइस मैं बहुत अच्छा बंदा हूँ आपको पता है ना। तो अब मेरे देखा कभी तक नहीं सकता है हाँ गाइस एक बात और है गाइस यार थोड़ा सपोर्ट करो यार मैं थोड़ा सा सपोर्ट कर ए चुप गाइस देखो गाइस आपसे भीख मांग रहा। अरे गाइस आपसे ज्यादा मीम सही है भाई गाड़ी की चाबी भाई अरे यार गाड़ी की चाबी कहाँ है बात को निकाल के देख रहा है गाड़ी की चाबी कहाँ है तुम जिसके घर का खोला तो पता है तो क्या कर रहे हो तुम तो क्या रहा होता उसका ये मेरी जोड़ी में दो जोड़ी में क्या रहा है मुझसे भाई मैंने इसको भी गिरा दिया है बैटरी की वो मिलती थी सारे फिर जोड़ी में दो ये दिख रही है जोड़ी में दर है कौन सा रंग है बस ब्लू है ना भाई मुझे पैडल याद करना पड़ेगा इससे पहले हम सेट कर लेते हैं कुछ नहीं मिल रहा यार आज का बहुत नहीं शुरू कर रहा है ये इतना खराब बता रहा है ये कहाँ जा रहा है कितना दिन तो कैसे चल रहा है इसके लास्ट टाइम गलती होगी यहाँ मिला था अबे भाई यहाँ मिला था। अरे भाई लास्ट टाइम मिला अब भी मिलेगा बलू यहाँ पे नहीं भाई कुछ काम का नहीं है कुछ काम करेंगे भाई यहाँ पे तो कौन सा मिलेंगे भाई
और मिलती है खाने की बिल्कुल नहीं। अब और क्या बनाओगे? बस लोगी से मिलेगा मतलब तिजोरी। मैं हाँ गाइस एक तिजोरी पे खेलता हूँ मैं। एक सा कैरेक्टर नहीं जाएगा मुझे। कौन सा कैरेक्टर था? ग्रीन ग्रीन बे चेक कर ध्यान दे यार तुमको कुछ नहीं होता। एक काम नहीं होता भाई तुम पे। देखो देखना देखो क्या ये गाइस मुझे देखो तो ग्रीन है। गाइस हमको मुंह का चाटा करना चाहिए। दिया तो क्या ग्रीन ग्रीन ऑरेंज व्हाइट बला बला यार क्या कर रहे हो ग्रीन ग्रीन ऑरेंज चुप यार तुम गरा गाइस देख लो अभी तुमको देख लो गाइस ग्रीन ग्रीन ऑरेंज व्हाइट ब्लू अबे तू चल मुझे याद हो गया ठीक है गाइस हम इनको भरोसे ग्रीन ओके ग्रीन ओके ऑरेंज व्हाइट ऐसे ब्लू ओके येलो ग्रीन व्हाइट नहीं ब्लू तो गाइस क्या लगा काट लो मैं लैग जला लो अल्लाह क्या भाई बल्ब पकड़ लूं ना ये बल्ब तो मिल गया पिछली बार मुझे जीवन तक मिला था ना ओके There is another man. और बल्ब ड्रम के अंदर ही देख लो क्या है भाई बल्ब तो मिलेगा भाई गाइस जिनको नहीं पता वो कहाँ पे मिलती है लकड़ी दिखा दो भाई लकड़ी का मिलती है ये वाइपर है इसको यहाँ पे खोल के गाइस पेचकस लेके गाइस यहाँ पे जो बीच में आपको ये दिख रही थी ना ये ब्लैक ब्लैक इसको आपको इसको टैप करना है गाइस वो आपकी तरफ लकड़ी आ जाएगी गाइस जब वो आज मेरे किस्मत में एकदम खराब है और गेम बताया मैं खेल लेता हूँ ग्रैंड के साथ गाइस कभी गाइस मार रही है क्या यहाँ पे अभी कुछ नहीं मिला कुछ भी नहीं मिला गाइस कुछ भी भाई कुछ भी भाई आज अभी कुछ नहीं मिला भाई यार आज भी मेरी की खराब है बल्ब मिल जाता है एक यार How could you miss that? चुप रह चुप बल्ब से मेरे बल्ब बल्ब कहाँ गया Come on, get it together. Time is ticking. बल्ब यार बल्ब तो बल्ब क्यों नहीं मिल रहा है कहने जैसा एक सेकेंड में देखते हैं क्या यार फिट यार बल्ब नहीं मिल रहा क्या करने का तो पाइप पड़ा है ना इसको उठा के अगर मैं इसके अंदर लगा दूंगा साइड में बल्ब मिल जाएगा कांची की मिलेगी लोग में तो उसको मिल जाएगा ये लग गया और यहाँ से ये चालू कर दिया We're so sloppy. तो जल्दी तो मैं लकड़ी ले ली है और अभी मुझे बहुत करना है यहाँ पे ना वहाँ पे एक्सेप्ट देना है हल क्या होगा मेरे सामने अभी तक बस मैंने भर रहा हूँ भाई सामने तो भर रहा है भाई यार यही निकल रहा है लकड़ी मिल जाता मिल जाता
बंद कर भाई, बंद। तो पासवर्ड है 551। भाई यार उसका पासवर्ड है 551। ओके भाई अपने बैठ के इसका चार्ज हो गया ना। ये है 551 एंटर। सिट यार गलत है, ऐड आ गई। भाई साहब ऐड क्यों आ गई? ओके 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 भाई ऐड आ गई भाई बीच में। भाई अपने मॉनिटर का हो, सबसे पहले मुझे ये दबाना, ये दबाना। Damn it! Ah! I'm blind or what? 551। चल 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 जल्दी चल, जल्दी चल भाई। चल क्यों नहीं रहा, चल क्यों नहीं रहा भाई देख ले लड्डू निकला रहे हमको। 551 है कौन थे भाई? इसका भी नहीं है। घंटा कुछ नहीं मिल रहा भाई इस घर में तो मुझे। इस गेम में ना यही सबसे बड़ी चल रही है, पता ही नहीं है। घंटा कुछ नहीं मिला भाई घर में भाई, कुछ काम का नहीं मिला यार। मैं एक तो ये ब्रेड ये खा लेता हूँ। कुछ तो होए भाई, कुछ तो होए ना भाई मिलना। जो भी आपको बैकग्राउंड से आवाज आ रही है हम लोग ऐसा बैठे ऐसे घर पे, आप अगर ना धीरे धीरे भी बोलोगे ना आवाज पूरी गूंजेगी अगर आप हॉल में बैठे होंगे। भाई पेज कट मिल जाए, कुछ नहीं मिल रहा भाई यहाँ तो। मुझे लग रहा है अब नीचे ये देखो गाइस, ये मस्त है। यहाँ पे चाबी, यहाँ पे साइड में ये लगा रहा होता है यार। भाई कहाँ है भाई वो बल्ब? लास्ट टाइम यहाँ पड़ा था, अब भी यहाँ नहीं है। ये क्या है? ये तो बेकार है। एक सेकंड। मुझे कपड़े से साफ करना तब पहले का पासवर्ड चले जाएगा पागल। भाई ढूंढना पड़ेगा ना। 551 तो होगा, कहीं होगा भाई। गाइस साइज 551 इसका ही होगा। जो अबे ढील आएगी यार, किसको अब तो मिले कुछ नहीं मिल रहा है। जैसे क्लिक कर रहा हूँ और मैं क्लिक कर रहा हूँ, 10 मिनट मिल गया इसका मेरे को क्यों है यार। चलो I would show him how it's done. मिल गया तो साफ कर दिया। ओके अब यहाँ पे अरे ये 551 एंटर। वो किसका पासवर्ड है फिर? 551 यार ये दिक्कत है कुछ क्या है बे? 551 है यहाँ तो 155 है। समझ ही नहीं आ रहा भाई, समझ ही नहीं आ रहा। 551 है, इसका पासवर्ड है ये समझ नहीं आ रहा मुझे भाई। Well, there you go again. अगर आप चलो बताएंगे तो इसका पासवर्ड एंड आगे खोल देगा, खोल देगा। लॉक खुल लेना, लॉक खुलते गाइस लॉक खुल गाइस मिल चुकी है। घंटा नहीं रहा है मेकअप का सामान गाड़ी की चाबी मिल जाए तभी प्रेम कार की चाबी एक दे कार की चाबी तो यहाँ से पक्का ओए कुछ
जल्दी चलेगा ये कैमरा के देख रहे हैं बना के Here we go again. बस ये तो क्या काम है भाई अभी कुछ काम नहीं है पेज का अबे उनको निकाल के तो दिखा देते हैं जैसे कि गाइस हमको पेज तक मिला तो हाँ भाई और उनको बाथरूम में आके ये वाइपर को उठाना है I told them. भाई टेक्नो गेमर भाई देख रहे हैं तो टेक्नो गेमर भाई अगर आप टेक्नो गेमर के घर से कोई बोल रहे हो तो उन्हें सेंड कर दो ओके यहाँ पे जैसे पेज को निकालो और ये निकालो गाइस आपको लकड़ी मिल चुकी है आप देख सकते हैं इधर तो सबसे पहले आपको लकड़ी दिख रही है नहीं थोड़ी नहीं मिली लेकिन हमको हथौड़ी भी नहीं मिली एक बार मुझे भी कहीं से चेक कर लेना है ऐसा तो नहीं होता यार चेक कर लिया गाइस मैंने भाई पता नहीं यार एडिटिंग करते चल रहा है एक सेकंड जो एडिटिंग करता ही नहीं है मोए तो गाइस अभी एक छोटा सा बच्चा आया है अब इस वक्त चेंज कर ले इसके अंदर क्या है तो गाइस ये देखिए मैं फोटो में भी कर दी यार ये क्या हो रहा है भाई हथौड़ी तो है ही नहीं भाई हथौड़ी तो मिल ही नहीं रही है हथौड़ी तो मिल ही नहीं रही है गाइस उसके बाद क्या है उसके बाद जेली का नहीं मिलता जेली का भाई नहीं मिलता कुछ नहीं लगा अपने पास जेली का हट आगे गाड़ी की चाबी मिल है गाइस बस एक गाड़ी की चाबी मिल है तो लेकिन तब भी बाइक नहीं होगा हम पकड़ हैमर के नाम पूछिए And there is another miss. तो काफी और चाहिए हमसे बस या फिर ऐसे लगा दो चीज और चाहिए हमसे हैमर और इंडे बनाने वाला वो हाँ एक और चीजों को भूल रहा है यार ये तो मुझे लास्ट टाइम बाथरूम में पड़ा था नेक्स्ट टाइम बाथरूम में पड़ा Damn it. सो जाऊंगा I am अरे blind. भाई जी है हमने इसके पापा छुपा के बैठा पर इनके बन को ये कितना है ए मम्मी आपके पास कुछ है नहीं है खाना ही है अच्छा नहीं दस कुछ भी नहीं है और एक कहां लगेगा गहरा है पिछली बार भी ऐसे ही हुआ था इसके साथ ओके कार की चाबी ये कार के अंदर क्या मिल जाएगा हमें जैसे बैठ के पास फिर वही करेगा गाइस देखो एस्केप कर लिया गाइस एस्केप तो हो चुका है मैं भाई इसको किक करवा गाइस एस्केप हो तो गाइस अभी आपको बैकग्राउंड म्यूजिक का गाना आ रहा है इतना इजी ना हमें तो पता तो चल गया नहीं कितना इजी रहता है भाई दिखाई नहीं भाई मैं अंधा हूँ वैसे तो पता होगा तुम्हें क्या पता चलेगा गाइस ऐसे भाई मैं अपने सब बातों से करेंगे इसके जैसे मेरे बातों से करता है इतनी बार मैंने ऐसा खुदवा आया था ना बंदा मरने से बचा था अब क्या होगा जादू होएगा गाइस ये है गाइस माधव का नाइट्रोजन गैस सुंदर माधव की नाइट्रोजन गैस है इसको गाइस इससे मुझे वक्त है एक आइडिया माधव की नाइट्रोजन गैस को लेके इसके ऊपर फेंक देते हैं ठीक बार को उठा लेते हैं भाग लेते हैं चल भाई तू कर ले गाइस पूरी गाइस ओके 30 मिनट की वीडियो बनाइए भाई
ओके गाइस, ओके, ये तो रखिए। बाय बाय गाइस, कभी मिलेंगे फिर एक और गेमिंग वीडियो के साथ। ओके ब्लॉग के साथ दोबारा गाइस, दोबारा हो जाएगा गाइस, दोबारा हो जाएगा गाइस, फिर से करना ना, वो मर जाएगा। दोबारा हो जाएगा भाई, दोबारा हो जाएगा। कहाँ जा रहा है? गाइस दोबारा हो जाएगा। गलती सबसे होती है, गलती इंसानों से ही होती है, कुत्तों से नहीं होती। क्या रुका भाई? मम्मी पकड़ लेंगी अभी। मजाक कर रहा है। उसने लिखा आया था, थूक दी तुमने मुझे, पढ़ रहा था। से पागल चलकर पागल है इसके। बंद करूंगा लास्ट का इंटर पहले लेंगे। तो गाइस ये पढ़ना। तो गाइस ये आपको मैंने बहुत सारा टाइम भी दिया है, जब तक मैं आपको दे देता हूँ। तो गाइस जब तक मैं आपको इंट्रो कर देता हूँ लास्ट में। तो गाइस अभी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करो, लाइक करो। तो गाइस आज की इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय।